गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज फिर से मैं कार में दिख रहा हूँ क्योंकि मैं कार धुलवाने लाया हूँ। कार वॉश इसलिए करने आया हूँ क्योंकि हम कल एक लंबे फैमिली ट्रिप पे जा रहे हैं, लाइक अ वेकेशन काइंड ऑफ थिंग फॉर अ वीक। तो वी आर गोइंग टू पुरी। हम पुरी जा रहे हैं वाया केओंझर। केओंझर में एक दिन रुकने का प्लान है बिकॉज वहाँ पे भी एक टेम्पल है जो मैं कल के व्लॉग में दिखाऊंगा आपको। तो इट्स गोना बी अ फन एंड अ लॉन्ग ट्रिप, जिसकी वजह से हम पैकिंग वगैरह अभी तक मैंने किया नहीं है और होपफुली आज रात तक मैं पैकिंग कर लूँ बिकॉज आई हैव दिस वेरी बैड हैबिट कि मैं पैकिंग कहीं पे भी अगर मुझे निकलना होता है तो मैं पैकिंग एंड मोमेंट तक रखता हूँ। समटाइम्स अगर सुबह जाना होता है तो मैं सुबह तक पैकिंग पेंडिंग रखता हूँ। तो आज मैं होपफुली आज रात तक पैकिंग कर लूँगा। कार भी बहुत गंदा हो गया था तो मैं सोचा आज धुलवा लेते हैं क्योंकि इफ़ यू आर गोइंग समवेयर कार नीड्स टू लुक ब्यूटीफुल, राइट? सो बस उसी पे आज का व्लॉग है। कार वॉश करके हम घर जाएंगे एंड आई हैव गॉट समथिंग जो कि मैं व्लॉगिंग में यूज़ कर रहा हूँ कुछ दिनों से। इट्स एन इक्विपमेंट जो मैंने ऐड किया है अपने फैमिली में। तो मैं उसका भी अनबॉक्सिंग तो नहीं कह सकते क्योंकि मैंने ऑलरेडी उसको अनबॉक्स कर लिया है। तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, अलग अलग द थिंग्स दैट आई गॉट अलॉन्ग विद दैट, वो सारे मैं अपने वीडियो में दिखाऊंगा। सो ताकि जो लोगों को चाहिए होगा वो देन दे कैन गेट एन आइडिया कि अगर हम वो ख़रीदते हैं तो क्या मिलता है, क्या होता है वो चीज़, उसके साथ क्या क्या चीज़ें मिलते हैं, हाउ वी कैन यूज़ इट। वो क्या चीज़ है मैं आपको व्लॉग में ही बताऊंगा। सो कीप वॉचिंग। ये आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह गंदा हो गया है गाड़ी। लाइक बहुत दिनों से वॉश पेंडिंग था एंड सी पीछे का भी ये सीन है। सो द कार नीडेड टू बी वॉश्ड। और यहाँ चढ़ने वाली अपनी गाड़ी, वो भैया अपने काम पे लगे हुए हैं। यहाँ पे चढ़ेगा गाड़ी अपना। दिस इज इन सेक्टर 8 बाय द वे। ये सेक्टर 8 में है। काफ़ी अच्छी वॉशिंग होती है यहाँ पे। और किसी को कार वॉश, बाइक वॉश वगैरह कराना है देन टोटली अफोर्डेबल प्राइस में यहाँ पे वॉशिंग होता है और बहुत बेहतर कंडीशन में वॉशिंग होता है। सो यू पीपल कैन कम हियर। हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? बोल सको कोई यूट्यूब रे छाड़ो, यूट्यूब रे चढ़ दवा। ए भाई एंती नहीं छाड़ो, ठीक है भोल वाला पिन थी नहीं छाड़ो। तो वॉशिंग ख़त्म हो गया। अब भाई ने काफ़ी अच्छा चमकाया है गाड़ी को और तो अभी चलते हैं घर। सो दिस इज़ द न्यू एडिशन टू माई फैमिली जो मैं आज बता रहा था आप सबको। द DJI Osmo Action 4 एडवेंचर कॉम्बो, द न्यू एक्शन कैमरा जो कि मैं अपने व्लॉगिंग में यूज़ कर रहा हूँ कुछ दिनों से। तो मैंने एडवेंचर कॉम्बो मंगाया। द पर्पस बिहाइंड दैट इज़ आई गेट फ्यू एक्स्ट्रा थिंग्स लाइक दिस। इट्स लाइक अ पावर बैंक, तो पावर केस भी कह सकते हैं इसको। द मेन यूज इज़ दैट वी गेट 2 additional batteries with in this adventure combo, and it's like this. You can see 3 slots for 3 batteries. Together we can charge all the 3 batteries and like we need to connect it to the power plug. उसमें क्या होगा कि तीनों बैटरीज साथ में we can charge, जो कि बहुत यूज़फुल है if you are vlogging for a longer period of time. If you are traveling outside for a long period of time then this helps, क्योंकि additional batteries रखना is must, otherwise your battery drains out और फिर आप vlogging में फिर रुकावट आ जाएगा। And the next thing is this. The second thing that we get in the adventure combo is the DJI Action extension rod. ये around 1.5 meter तक extend हो जाता है, which works like a selfie stick and like हम यहाँ पे अपने कैमरा को माउंट करके we can use or shoot like a drone as well. तो yeah, and this is of an outstanding quality. Like you get more than what you pay for. What's next?
Then we get these screws, 2 screws for mounting our camera to these mounts. ये 2 mounts मिलते हैं, एक बड़ा एक छोटा. ये बड़ा है. I have been using this for the time being. And then this, ये दोनों ही magnetic है, magnetic mounts है. And then ये एक और adhesive mount which we can use on any surface like a car या फिर helmet पे we can stick and then mount our camera. फिर and then we get this, the type C to type C cable, जिससे हम अपना कैमरा चार्ज कर सकते हैं. एंड ऑल्सो वी कैन ट्रांसफर आवर फाइल्स, मेनली फोटोज एंड वीडियोज फ्रॉम आवर कैमरा टू आवर लैपटॉप. तो या दिस इज़ नॉट दैट लॉन्ग, जबकि और थोड़ा लंबा हो सकता था, बट इट्स ओके, इट्स फाइन. By the way, I have been charging my Action camera with a Type C to C Samsung charger, and it works fine. Then comes the case, protective case for my camera. This also works like another, यहाँ पे हम mount कर सकते हैं when we are shooting on a portrait mode. So this points, if you can see, यहाँ पे मैग्नेट होता है जिससे अपना जो ये माउंट है, this gets stuck. You can see just like this, and we can detach it. It's very easy to switch from landscape to portrait mode. ये हो गए. Next is the hero of the show, the DJI Osmo Action 4. तो ये मैंने last week purchase किया. I ordered it on Amazon. And I've been using it for a week now. 5-6 दिन हो ही जाएंगे. And the results have been so good. I'm yet to explore all the settings inside this mighty powerful camera. अब तक जितने shoots किए हैं मैंने, उसमें results काफ़ी अच्छे आए हैं. Once I explore this camera completely, I'll be making a detailed video about shooting in different conditions, what results we get. I'll turn it on. Yep. And so that's it. इसे मैं अनबॉक्सिंग वीडियो तो नहीं कहूँगा, बिकॉज मैंने ये लास्ट वीक ही अनबॉक्स कर लिया था. एंड मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि इफ़ समवन इज़ थिंकिंग टू बाय दिस, दे विल गेट एन आइडिया. इसमें एक स्टैंडर्ड कॉम्बो भी होता है, मैंने एडवेंचर कॉम्बो लिया. सो स्टैंडर्ड कॉम्बो में यू डोंट गेट दिस एंड दिस, यू डू नॉट गेट. तो आई वुड रिकमेंड गोइंग फॉर द एडवेंचर कॉम्बो, क्योंकि इसमें 2 एडिशनल बैटरीज मिलते हैं एंड यू गेट दिस नाइस पावर केस जिसमें यू कैन स्टोर योर बैटरीज, चार्ज ऑल 3 बैटरीज टुगेदर. एंड देन दिस, क्योंकि अल्टीमेटली यू विल नीड दीज बोथ. एडिशनली इफ़ यू आर बाइंग बोथ ऑफ दिस, देन मे बी वो ज़्यादा कॉस्ट लगेंगे उसमें. सो go for the adventure combo. And one more thing is, if you are using a SanDisk memory card, do not buy this, क्योंकि ये मेरे से ये गलती हुई that I purchased this, I started using this, but then मेरे कैमरा में शो होने लगा कि the memory card is slow, shooting might stop. तो फिर I regretted, क्योंकि this SanDisk Ultra, this is purely for smartphones and not for action cameras or drone cameras. So if you are planning to buy SD card, micro SD card for your action cameras or drones, you should buy this. You should go for this. It's SanDisk Extreme. There is also Extreme Pro, I guess. So either you can go for Extreme or for Extreme Pro, but not the Ultra. I'll show it again. Not this one. This one. Go for this one. ये लगाने के बाद I have been shooting fluently. कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा अब तक, आगे भी मेरे ख्याल से नहीं आएगा कोई प्रॉब्लम. So that's it. ये सामने है my vlogging partner. Now I'll show how you can use this.
Okay, this is the lock, like you can lock using this. I'll show it. You gotta open this, then that's it. फिर हमें कर देना है लॉक. ओके, ये गया केस के अंदर कैमरा. एंड देन एज आई सेड, मैं अभी फ़िलहाल ये बड़ा वाला माउंट यूज़ कर रहा हूँ. सो आई screw it up with the extension rod. हो गया टाइट. then this. Yep. And if you wanna change it to portrait, तो यहाँ पे clips है. You have to squeeze it in. ये खुल गया. And then yep. For Instagram or portrait shoots, you can use this side. So I'll open it up now. That's it. तो आज का vlog was all about my car washing and about my new addition जो कि है DJI Osmo Action 4. I hope आपको ये vlog पसंद आया होगा. And the day is over. आज vlog को इसी पे ख़त्म करते हैं. If you liked my video, then don't forget to like, share and subscribe. Bye.